और चलिए बात अब बिजनौर की करेंगे। बता दें कि बिजनौर में पहली बारिश में ही सड़क तालाब में तब्दील हो गई है। सवारियों से भरा हुआ टेम्पो सड़क पर पलट गया, जिसमें 5 यात्री घायल हो गए हैं। टेम्पो पलटने से यात्रियों में चीख-पुकार मच गई है। सड़क में हुए गहरे खड्डे अब हादसों का कारण बन रहे हैं। पहली बारिश से ही सड़क तालाब में तब्दील होने से राहगीरों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया। थाना धामपुर क्षेत्र के शेरकोट रोड गांव सुहागपुर मंदिर के पास ये पानी भरा हुआ है, जहां पर लोग परेशान हो रहे हैं।